यार हमारी स्कूटी में क्या होता है कि अपने गियर के अंदर से घुराट आता है। तो हमने ये भी इसमें स्कूटी में ऐसे ही हुआ था कि घुराट आ रहा था। तो हमने इसका गियर खोल के देखा था अंदर, एक तो इसके ऑयल सील लीकेज थी और दूसरा ये अपना बेरिंग। ये बेरिंग कहाँ का था राहुल? ये मेन शाफ्ट का बेरिंग है, ठीक है ना, जो कि व्हील के साथ अटैच रहता है। और उसी के साथ में ये यहाँ लगता है ये बेरिंग, जो कि मैंने नया वाला रिप्लेस कर दिया है। देख सकते हैं आप, नया रिप्लेस है। अच्छा, इसकी आवाज़ इसकी थी। हाँ, क्योंकि ये बेरिंग आप देख सकते हैं ये पूरा कटा हुआ है, कट गया अंदर से। और ये नई वाली ऑयल सील। अच्छा, बाई चांस ये घुराट आए तो ये मैं ऑयल सील और ये बेरिंग जरूर चेक कर लेगा आप। ओके, थैंक यू सो खोल के ही चेक करना रहता है इसमें। मच।